एक घने जंगल के बीचों बीच एक ऊंचे पहाड़ की तलहटी में दो तेंदुए रहते थे। एक था गहरे काले रंग का, दूसरा था दूध सा उजला। दोनों एक दूसरे के सबसे अच्छे दोस्त थे। जंगल में उनकी जोड़ी को हर कोई जानता था, चाहे शेर हो या हाथी, लोमड़ी हो या हिरण। सब कहते, देखो सच्ची दोस्ती कैसी होती है। काला तेंदुआ और उजला तेंदुआ हर दिन साथ शिकार करने निकलते। कभी झरने के पास मछली पकड़ते, कभी खुले मैदान में हिरणों का पीछा करते। लेकिन सबसे मजेदार समय तब होता जब वो दोनों शिकार के बाद बैठकर बातें करते। काला तेंदुआ कहता, तुम्हारा रंग तो चांद जैसा है, रात में तो सब तुम्हें देख लेते होंगे। उजला हंसकर जवाब देता, और तुम अंधेरे में ऐसे छिप जाते हो जैसे छाया ही बन गए हो। फिर दोनों खिलखिलाकर हंस पड़ते। उनके इस मित्रता से जंगल के कई जानवर प्रेरणा लेते। सबको लगता कि अलग अलग होने के बावजूद भी सच्ची दोस्ती निभाई जा सकती है। लेकिन हर जगह कुछ न कुछ ऐसा होता है जो शांति को बिगाड़ देता है। जंगल में एक शरारती बंदर भी रहता था। वो हर किसी की दोस्ती तोड़ने और झगड़े करवाने में मजा लेता था। उसने जब तेंदुओं की दोस्ती देखी तो उसके मन में जलन होने लगी। वो सोचने लगा, ये दोनों क्यों सबके लिए मिसाल बने हुए हैं, क्यों ना इनकी दोस्ती को तोड़ दूं और इन्हें एक दूसरे का दुश्मन बना दूं। एक दिन बंदर पेड़ों से झूलते हुए काले तेंदुए के पास आया। वो बोला, अरे काले भाई, तुम इतने ताकतवर और चालाक हो, लेकिन तुम्हें पता है वो उजला तेंदुआ तुम्हें कमजोर समझता है। काला चौंका, क्या? वो तो मेरा सबसे अच्छा दोस्त है। हाँ हाँ, पर मैंने अपनी आंखों से देखा है, वो अक्सर दूसरों से कहता है कि काला अंधेरे में ही अच्छा है, असली शिकार तो उजला ही करता है। काले तेंदुए के दिल में हल्की सी चुभन हुई, लेकिन उसने मन ही मन कहा, नहीं, मेरा दोस्त ऐसा कभी नहीं कह सकता। फिर भी बंदर ने रोज रोज उसे यही बातें कहकर बहकाना शुरू कर दिया। उधर उजले तेंदुए को भी बंदर ने अलग कहानियां सुनाई। उसने कहा, अरे उजले भाई, तुम्हारा दोस्त तुम्हें ईर्ष्या की नजर से देखता है। वो कहता है कि तुम्हारा रंग तो बस दिखावे का है, असली ताकत तो उसमें है। उजला तेंदुआ भी पहले तो हंसकर टाल गया, पर बार बार सुनते सुनते उसके दिल में भी शंका घर कर गई। इस तरह उस चालाक बंदर ने दोनों के बीच धीरे धीरे जहर घोलना शुरू कर दिया। अब जंगल में तेंदुओं की दोस्ती पहले जैसी न रही। पहले जहां वे हर काम साथ करते थे, अब उनमें दूरी बढ़ने लगी। काला तेंदुआ सोचता, शायद उजला सच में मुझे कमजोर समझता है, और उजला सोचता, कहीं काला मुझसे ईर्ष्या तो नहीं करता। एक दिन काला तेंदुआ शिकार पर निकला। उसने हिरण को पकड़ने की कोशिश की, लेकिन असफल रहा। तभी उजला तेंदुआ आया और उसने आसानी से दूसरा शिकार कर लिया। ये देखकर पेड़ पर बैठे बंदर ने ताली बजाई और बोला, देखा काले भाई, वही तो कहता है कि तुमसे कुछ नहीं होता। ये सुनकर काले तेंदुए का दिल और भारी हो गया। उधर उजले तेंदुए ने भी देखा कि काला अब अकेले घूमने लगा है। उसके मन में भी शंका पैदा हुई, कहीं वो सच में मेरे खिलाफ तो नहीं हो गया। धीरे धीरे दोनों के बीच बातचीत कम होने लगी। जहां पहले वे साथ हंसते थे, अब उनके बीच चुप्पी पसर गई। जंगल के जानवरों ने भी इस बदलाव को महसूस किया। खरगोश ने पूछा, दोनों अब साथ क्यों नहीं दिखते? तो तोता बोला, सुना है इनमें झगड़ा हो गया है। ये चर्चा पूरे जंगल में फैल गई। बंदर को इस सबसे ज्यादा मजा आ रहा था। वो हर रोज दोनों के बीच आग भड़काता। कभी काले से कहता, वो तुम्हें बेवकूफ समझता है। कभी उजले से कहता, वो तुम्हारे बिना रह सकता है। धीरे धीरे नफरत इतनी गहरी हो गई कि एक दिन दोनों आमने सामने आ गए। काला गरज कर बोला, मैंने सुना है तुम कहते हो कि मैं कमजोर हूं। उजला गुस्से से बोला, और मैंने सुना है कि तुम कहते हो कि मेरा रंग बेकार है। दोनों की आंखों में आक्रोश था और उनकी दोस्ती अब दुश्मनी में बदल चुकी थी। जंगल के जानवर जो पहले उनकी दोस्ती देखकर खुश होते थे, अब उदास रहने लगे। काला और उजला जो कभी दोस्ती की मिसाल थे, अब एक दूसरे से नफरत करने लगे। एक दिन जंगल के किनारे एक हिरन काले तेंदुए से मिलने आया। वो धीरे से बोला, काले भाई, मुझे आपसे जरूरी बात करनी है।
काला तेंदुआ चौंका। क्या हुआ? हिरन बोला, मैंने कई बार उस बंदर को देखा है। वो तुम दोनों के बीच झूठ फैलाता है। असल में उसकी चाल यही है कि तुम दोनों लड़ पड़ो। काला सन्न रह गया। तो जो बातें उसने कही सब झूठ था? हाँ, हिरन बोला। वो तुम्हें कहता है कि उजला तुम्हें कमज़ोर समझता है और उजले को कहता है कि तुम उससे जलते हो। वो तुम्हें धोखा दे रहा है। काले के दिल में पछतावा उमड़ा। मैंने अपने दोस्त पर शक क्यों किया? इधर हिरन ने यही सच उजले तेंदुए को भी बताया। उजला भी हैरान था। तो ये सब बंदर की चाल थी और हम बेवकूफ़ बनते रहे। दोनों अपने अपने कोनों में बैठे सोचने लगे। उन्हें वे पल याद आए जब वे साथ खेलते, शिकार करते और मुश्किल घड़ी में सहारा बनते थे। अब उन्हें अपनी दूरी खलने लगी। हिरन ने फिर कहा, दोस्ती अनमोल है। किसी की बातों से उस पर शक करना सबसे बड़ी भूल है। सोचो, तुम दोनों ने जंगल में कितनी मिसाल कायम की थी। अगर अलग हो गए तो जंगल को क्या सीख मिलेगी? काले की आंखें नम हो गईं। वो बोला, मैंने नजरें चुराईं, जबकि सच में वो हमेशा मेरा साथी था। उजला भी सोचने लगा कि मैंने क्यों दिल में शक को जगह दी। उस रात दोनों को नींद न आई। बार बार हिरन की बातें याद आती। धीरे धीरे उनके मन में यही एहसास गहराने लगा कि उन्हें अपनी गलती सुधारनी होगी और अपनी दोस्ती फिर से जोड़नी होगी। सुबह होते ही काला तेंदुआ उजले के पास पहुंचा। कुछ पल चुपचाप खड़ा रहा, फिर धीमी आवाज में बोला, भाई, मुझसे गलती हो गई। मैंने तुम्हें गलत समझा। बंदर की बातों में आकर मैंने अपने दिल में शक भर लिया। क्या तुम मुझे माफ करोगे? उजला तेंदुआ उसकी आंखों में देखता रहा, फिर मुस्कुरा कर बोला, नहीं काले, गलती तो मुझसे भी हुई। मैंने भी तुम्हारे बारे में गलत सोचा। हम दोनों ने उस शरारती बंदर की बातों पर यकीन किया, लेकिन सच तो ये है कि हमारी दोस्ती उससे कहीं ज्यादा मजबूत है। दोनों ने गले लगकर अपनी दुश्मनी भुला दी। उनकी आंखों से खुशी के आंसू बह निकले। जंगल के सारे जानवर ये देखकर खुश हो गए। खरगोश बोला, देखो, दोनों फिर से साथ हो गए। तोता चहक कर बोला, यही है सच्ची दोस्ती। अब बारी आई उस बंदर की। जब उसने देखा कि उसकी चालाकी नाकाम हो गई तो वो पेड़ों से भागने लगा, लेकिन तेंदुओं ने उसे पकड़कर कहा, हम तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, लेकिन याद रखो, दोस्ती को तोड़ने वाला कभी खुश नहीं रह सकता। बंदर शर्म से सिर झुकाकर भाग गया। उस दिन से जंगल में फिर से शांति लौट आई। काला और उजला तेंदुए पहले से भी गहरे दोस्त बन गए। उन्होंने कसम खाई कि अब कभी किसी की बातों से उनकी दोस्ती प्रभावित नहीं होगी। जंगल के छोटे बड़े सभी जानवरों ने इस घटना से एक बड़ा सबक सीखा कि दोस्ती पर शक करना सबसे बड़ी गलती है और सच्चा साथी वही होता है जो हर हाल में साथ खड़ा रहे। काले और उजले तेंदुए ने फिर से साथ शिकार करना शुरू कर दिया। वो झरने के पास बैठकर बातें करते, चांदनी रात में खेलते और पूरे जंगल में खुशी फैलाते। उनकी दोस्ती फिर से मिसाल बन गई। जंगल गूंज उठा, दोस्ती सबसे बड़ी ताकत है।